सो डियर स्टूडेंट्स, आज हम 12th का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं। इम्पॉर्टेंट इसके लिए क्योंकि ये मॉडर्न फिजिक्स का एक वन ऑफ द चैप्टर में आता है और ये चैप्टर का शुरुआत करने के लिए एक बहुत अच्छा रीजन ये है कि ये टॉपिक बहुत सिंपल और केमिस्ट्री जैसे चैप्टर, केमिस्ट्री में भी तुम ये सब टॉपिक्स पढ़ चुके हो, तो फिजिक्स में ये बातें कहाँ से आती है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अगर हम एनसीईआरटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, तो आप इन टॉपिक्स को बहुत ढंग से और बहुत केयरफुली सुनना, क्योंकि जो मैं टॉपिक्स कवर करने वाला हूं उसमें से कहीं ना कहीं क्वेश्चंस तुमको एग्जाम में मिलेगा। तो स्टूडेंट्स, पहले हम स्टार्ट करते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर एनसीईआरटी के हिसाब से, दैट इज कॉल्ड डुअल नेचर ऑफ मैटर। डुअल नेचर ऑफ मैटर। तो स्टूडेंट्स, डुअल नेचर ऑफ मैटर, सबसे पहले मैं चैप्टर को इंट्रोड्यूस कर देता हूं कि एग्जैक्टली हम क्या पढ़ रहे हैं और क्यों पढ़ रहे हैं। देखो, आज से कुछ सालों पहले, मोर देन 150 इयर्स बैक, साइंटिस्ट लोग जो है वो लाइट के बारे में बहुत कुछ समझ रहे थे, रेडिएशंस के बारे में बहुत समझ रहे थे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस के बारे में बहुत कुछ समझ रहे थे। तो कुछ साइंटिस्ट ये सोच रहे थे कि लाइट जो है वो छोटे छोटे स्मॉल पार्टिकल से बनी हुई है और हर एक स्मॉल पार्टिकल जो अपने अंदर एक स्पेसिफिक एनर्जी लेके बैठा है, दैट एनर्जी इज कॉल्ड एनर्जी ऑफ अ फोटॉन। और जो छोटे छोटे पार्टिकल जिससे लाइट बनी होती है उनको फोटॉन्स बोलते हैं। और उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट है तो इस थियोरी को बहुत ही स्ट्रांगली रिकमेंड कर रहा था। हिज नेम वाज आइंस्टाइन। तो आइंस्टाइन ने बोला, जैसे अगर तुम देख पा रहे हो तो लाइट यहाँ पर ब्लैक बोर्ड पर गिर रही है, तो लाइट, हालांकि छोटे छोटे फोटॉन्स जो है हमको दिखाई नहीं दे रहे हैं, मगर आइंस्टाइन ने बोला कि लाइट इज मेड अप ऑफ स्मॉल टाइनी पार्टिकल्स दैट आर कॉल्ड फोटॉन्स। मगर फिर बाद में साइंटिस्ट लोगों ने रिसर्च किया और कुछ साइंटिस्ट जो थे, जैसे यंग एक साइंटिस्ट था, बहुत महान साइंटिस्ट था, उन्होंने फेमस डिफ्रैक्शन और इंटरफेरेंस का एक्सपेरिमेंट किया और उसके बेसिस पे बोला कि लाइट पार्टिकल नहीं मगर लाइट वेव है। तो वेव नेचर ऑफ लाइट को हम दूसरे चैप्टर में देखेंगे, जिससे यह साबित हो जाता है कि लाइट एक वेव नेचर की है। इस चैप्टर में हम देखने वाले हैं कि लाइट जो है वो पार्टिकल नेचर की है। तो कौन सी थियरी है, कौन से ऐसे एक्सपेरिमेंट है जो इस बात को प्रूव कर दे कि लाइट बेसिकली पार्टिकल है, वेव नहीं है स्टूडेंट्स। तो इस टॉपिक में हम ये देखने वाले हैं। तो तुम्हारे दिमाग में ये आ रहा होगा कि सर फिर लाइट तो पार्टिकल भी है और वेव भी है, तो दोनों एक साथ कैसे हो सकते हैं? क्या तो लाइट वेव होगी, क्या लाइट पार्टिकल होगी? ऐसा तो नहीं हो सकता है कि लाइट कभी बोलेंगे पार्टिकल है, कभी बोलेंगे लाइट वेव है। ऐसा नहीं होता स्टूडेंट्स। तो इस टॉपिक को समझने के लिए आपको बहुत ध्यान से समझना पड़ेगा। लाइट के बेसिस पर हम कौन से एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, हम उसको एज ए लाइट को वेव की तरह देख रहे हैं या लाइट को पार्टिकल की तरह देख रहे हैं, वो एक्सपेरिमेंट पर डिसाइड करता है कि लाइट पार्टिकल है या फिर लाइट एक वेव है। लाइट पार्टिकल है या लाइट एक वेव है, वो एक्सपेरिमेंट पे डिपेंड करता है। जैसे फॉर एग्जांपल, मैंने कुछ एक्सपेरिमेंट किया यहां पर जिससे यह साबित हो जाए कि लाइट वेव नेचर की है, तो उस इंस्टेंट ऑफ टाइम पर मैं लाइट को वेव की तरह ही देखूंगा, फिर लाइट का वेव नेचर नहीं, पार्टिकल नेचर नहीं आएगा। मगर कुछ एक्सपेरिमेंट जैसे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, स्टूडेंट्स, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जब होता है तो ये बात 100% प्रूफ हो जाती है कि लाइट पार्टिकल ही है, लाइट वेव नहीं है। दैट इज वाई चैप्टर का नाम है डुअल नेचर ऑफ लाइट।
मतलब लाइट के दोनों नेचर हो सकते हैं, लाइट पार्टिकल भी हो सकता है, लाइट वेव भी हो सकता है, और कौन सा एक्सपेरिमेंट हम कर रहे हैं उसके बेसिस पर हमको डिसाइड करना पड़ेगा कि लाइट पार्टिकल है या लाइट वेव है स्टूडेंट्स। तो डुअल नेचर ऑफ नेचर का मतलब, ये डुअल नेचर ऑफ मैटर का मतलब यही हुआ कि एग्जैक्टली कोई भी मैटर जो होता है उसके दोनों नेचर हो सकते हैं, पार्टिकल नेचर और वेव नेचर स्टूडेंट्स। तो पहली बात तो अब हमको ये समझ आने लग गया है कि ये एग्जैक्टली चैप्टर बोल क्या रहा है। अब स्टूडेंट्स थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। देखो, इलेक्ट्रॉन्स जो हमारे मेटल में या कोई भी सॉलिड ऑब्जेक्ट्स में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, क्योंकि एटम्स के पास इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और कोई भी मैटर जो होता है एटम से बना होता है। तो स्टूडेंट्स यहां पर एक बात बहुत समझने वाली बात है कि मान लो कि मेरे पास कोई भी एक सरफेस है। अगर ये मेटल का सरफेस होगा तो इसके इलेक्ट्रॉन्स जो है वो कुछ लूज इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होंगे। अगर ये नॉन मेटल का बना होगा तो इसमें से इलेक्ट्रॉन जो है वो बहुत टाइटली बाउंड होंगे स्टूडेंट्स। और जब इलेक्ट्रॉन्स बहुत टाइटली बाउंड होते हैं तो उनको बाहर निकालना मुश्किल ही नहीं मगर असंभव होता है, मतलब इतना जल्दी इतनी इजीली निकलते नहीं है। तो पहली बात, जब अब इसमें इस चैप्टर में फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में जानकारी ले रहे हैं, क्योंकि हमारे लिए इस चैप्टर में सबसे इंपॉर्टेंट या सबसे एक लौता ही एक्सपेरिमेंट है, दैट इज फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। और अगर हमने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को बहुत ईमानदारी से समझ लिया तो ये चैप्टर बहुत इजीली हमको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा स्टूडेंट्स। तो पहली बात अगर हम देखेंगे तो ये मेटल का सरफेस है और इसमें इलेक्ट्रॉन जैसे भरपूर इलेक्ट्रॉन्स है, इलेक्ट्रॉन सरफेस पर इस तरीके से मौजूद है। यहाँ पर स्टूडेंट्स इलेक्ट्रॉन से भर भर के यहाँ पर सरफेस पर रखे हुए हैं। तो स्टूडेंट्स इलेक्ट्रॉन को निकालना इतना मुश्किल नहीं होगा, यहाँ से इलेक्ट्रॉन को निकालना यहाँ से मुश्किल नहीं होगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स को निकालने के लिए मुझे ज्यादा मशक्कत नहीं करनी पड़ेगी, बिकॉज इलेक्ट्रॉन्स आर प्रेजेंट ऑन द सरफेस ऑफ द मेटल। मगर स्टूडेंट्स अब ऐसा भी तो नहीं है ना कि इलेक्ट्रॉन्स पर ऐसे थोड़ा सा भी फोर्स लगाया तो इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाएंगे, ऐसा नहीं है। इलेक्ट्रॉन्स जो है वो बहुत अलग टाइप के यहाँ पर बाउंड है। इतनी एनर्जी जो मुझे देनी पड़ेगी ताकि ये यहाँ पर बाहर निकल सके, तो इतनी बहुत ज्यादा एनर्जी भी नहीं है मगर इतनी कम एनर्जी भी नहीं कि अपने आप इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहे हैं। अब इसको छोटा सा एग्जांपल लेके मैं ये मार्कर का एग्जांपल लेके देता हूं। मान लो स्टूडेंट्स, ये जो मेरे पास जो कैप है वो इलेक्ट्रॉन्स की तरह है और ये जो पेन है मेरे पास, ये पेन है वो मेटल का सरफेस है स्टूडेंट्स। तो इलेक्ट्रॉन्स अगर मैं देखूंगा तो इलेक्ट्रॉन्स यहां पर इस तरीके से बाउंड होंगे। अगर अब मुझे इसको बाहर निकालना है तो मुझे कुछ एनर्जी लगानी पड़ेगी, तभी मैं इस कैप को ओपन कर पाऊंगा स्टूडेंट्स। तो मेटल में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो इसी प्रकार से होते हैं। अब जितनी एनर्जी मैंने यहां से निकाली, मैंने एनर्जी यहां पर इसको प्रोवाइड किया, जितनी एनर्जी मैंने यहां पर इसको प्रोवाइड की, उतनी एनर्जी इस कैप और इस पेन के बीच में मौजूद होगी स्टूडेंट्स। ये बात बहुत ध्यान से समझ लेना। अगर फॉर एग्जाम्पल मैं यहां पर इसको बाहर निकालने के लिए 10 जूल्स की एनर्जी लगा रहा हूं, तो यहां पर 10 जूल्स की एनर्जी मौजूद होगी इस कैप और इस पेन के बीच में। तो इस बाहर निकालने के लिए मुझे मिनिमम 10 जूल्स की एनर्जी देनी ही पड़ेगी ताकि ये कैप यहां से बाहर निकल जाए स्टूडेंट्स। तो उसी तरीके से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए मुझे एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी स्टूडेंट्स, और हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे ये एनर्जी क्या कहलाती है और अगर ये बाहर निकलते हैं तो क्यों बाहर निकलते हैं स्टूडेंट्स, वो हमको पहले देखना पड़ेगा। अब यहां पर मेरे पास मेथड्स ऑफ इलेक्ट्रॉन एमिशन, मेथड्स ऑफ इलेक्ट्रॉन एमिशन मतलब स्टूडेंट्स इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए कुछ ना कुछ तरीके होते हैं और उन तरीकों को हम बहुत अच्छे तरीके से डिस्कस कर लेते हैं स्टूडेंट्स। तो पहला जो मेथड है
ये है थर्मियोनिक एमिशन स्टूडेंट्स, थर्मियोनिक एमिशन। अब थर्मियोनिक एमिशन क्या होता है स्टूडेंट्स? जैसे मान लो, इमेजिन करो तुम अपने रूम में या फिर एक बहुत लिविंग रूम में बहुत स्पेशियस एनवायरनमेंट में बैठे हुए हो और अचानक से बहुत ज्यादा गर्मी हो जाए, मे बी बहुत ज्यादा धूप पड़ रही है या फिर रूम का एसी खराब हो गया, फैन भी नहीं चल रहा है, तो टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा और टेम्परेचर के बढ़ने के कारण तुम वहां से डिस्कंफर्ट होके उस जगह से उठ के कहीं कूल ठंडी वाली जगह पर या फिर फैन ऑन करने चले जाओगे स्टूडेंट्स। तो तुमने क्या किया, तुम एक्चुअली में हो क्या रहा है, हीट एनर्जी के देने से एनर्जी बढ़ती है और एनर्जी जो है वो रैंडम मूव करवाती है तो उससे एमिशन हो सकता है स्टूडेंट्स। तो यहां पर भी एग्जैक्टली ऐसा ही काम हो रहा है। कोई भी अगर मेरे पास मेटल का सरफेस है स्टूडेंट्स और इसके पास इलेक्ट्रॉन्स यहां पर बैठे हुए हैं, तो यहां पर इलेक्ट्रॉन्स ने जैसे ही हीट एनर्जी गेन की तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो काइनेटिक एनर्जी गेन कर लेंगे, दे विल गेन kinetic energy, and when they gain kinetic energy they will have more energy और उसकी स्पीड के होने के कारण ये लोग बाहर निकल सकते हैं स्टूडेंट्स। जैसे हम अगर देखेंगे कभी कभी ऐसा भी होता है कि एक छोटा सा एग्जांपल है, पानी को गर्म करते हैं तो पानी इवापोरेट हो जाता है, तो इवापोरेशन एक्चुअली में यही काम तो हो रहा है, ठीक है। उसमें पूरा वाटर मॉलिक्यूल्स जाते हैं, इलेक्ट्रॉन्स अकेले नहीं जाते हैं, मगर अगर समझने के लिए तो हम ये बोल सकते हैं ना कि वाटर केस में जब इवापोरेशन होता है तो मॉलिक्यूल्स बाहर निकलते हैं। मॉलिक्यूल्स बाहर क्यों निकलते हैं? क्योंकि वो लोग क्या गेन कर लेते हैं, काइनेटिक एनर्जी गेन कर लेते हैं स्टूडेंट्स। तो वैसा ही कुछ यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स के साथ भी हो रहा है स्टूडेंट्स। तो थर्मियोनिक एमिशंस की अगर मैं तुमको डेफिनेशन लिखवाऊं तो लिखना, थर्मियोनिक एमिशन इट इज कॉज्ड by supplying the minimum energy by heating the metal surface. It is the energy provided by heating the metal surface to remove the electron. अगर इलेक्ट्रॉन को अगर मुझे बाहर निकालना है तो हीट देनी पड़ेगी, उसको हम थर्मियोनिक एमिशन बोलते हैं। दूसरा जो होता है उसको बोलते हैं फील्ड एमिशन। तो स्टूडेंट्स फील्ड एमिशन क्या होता है? देखो, जब भी कोई मेटल को या इलेक्ट्रॉन को अगर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया जाए तो इलेक्ट्रिक फील्ड में उन इलेक्ट्रॉन्स को फोर्स लगता है। इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो चार्जेस क्रिएट करते हैं, चार्जेस क्रिएट इलेक्ट्रिक फील्ड स्टूडेंट्स। अब चार्जेस इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट करेंगे तो इलेक्ट्रॉन्स को धक्का लगेगा और इलेक्ट्रॉन्स को धक्का लगेगा तो इलेक्ट्रॉन्स उन मेटल सरफेस से बाहर निकल जाएंगे स्टूडेंट्स। तो ये जो फिनोमिना होता है इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालने का, ये जो फिनोमिना होता है उसको फील्ड एमिशन बोलते हैं स्टूडेंट्स। और इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल अगर मैं आपको समझाऊं दैट इज लाइटनिंग। देखो, बादल जब अपने आप में जब रब होते हैं तो वो बहुत ज्यादा चार्जेस अपने अंदर डेवलप कर लेते हैं और चार्जेस के डेवलप होने के कारण वो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट करते हैं और स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट होने से एयर के मॉलिक्यूल्स के पास जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो बाहर निकल जाते हैं और वो बाहर निकल जाते हैं तो एक स्पार्किंग इफेक्ट होता है, इसको हम लाइटनिंग के नाम से बोलते हैं स्टूडेंट्स। तो लाइटनिंग ऐसे नहीं कोई भगवान का चमत्कार है, इसके पीछे साइंस है और वो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड होने के कारण इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकल जाते हैं, दैट इज कॉल्ड फील्ड एमिशन स्टूडेंट्स। तो थर्ड मेरे पास है, ये बहुत ही खूबसूरत है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट स्टूडेंट्स।
ये बहुत ही खूबसूरत है। देखो, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट तुमने केमिस्ट्री में भी इसका नाम सुना होगा, आई एम श्योर। कोई भी मेटल सरफेस पर कोई रेडिएशंस टकराएंगे, रेडिएशंस के टकराने से इलेक्ट्रॉन्स जो है वो एनर्जी गेन कर लेंगे। रेडिएशंस के मेटल के सरफेस पर कोई अगर रेडिएशन टकराते हैं तो इलेक्ट्रॉन्स विल गेन एनर्जी, एंड व्हेन इलेक्ट्रॉन्स गेन एनर्जी तो अपनी एनर्जी लेके बाहर निकलेंगे, और वो बाहर निकलेंगे तो वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्रिएट कर रहे हैं स्टूडेंट्स। अगर हम फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को अगर बहुत ध्यान से सुनेंगे तो फोटो का मतलब होता है लाइट, फोटो का मतलब होता है लाइट, और इलेक्ट्रिक का मतलब होता है करंट या चार्जेस। लाइट के होने से अगर चार्जेस क्रिएट होते हैं या फिर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है तो उस इफेक्ट को स्टूडेंट्स फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट बोला जाता है। तो सिंपल सा फिनोमिना है, कोई भी मेटल सरफेस है मेरे पास, यहां पर लाइट गिरेगी, यहां के लाइट से यहां पर इलेक्ट्रॉन्स को एनर्जी प्रोवाइड करेंगे, और इलेक्ट्रॉन्स को एनर्जी प्रोवाइड करने से इलेक्ट्रॉन्स क्या कर रहे हैं, बाहर निकल जाएंगे स्टूडेंट्स। मगर यहां पर कुछ फंडामेंटल चीजें हैं, हमको पता होनी चाहिए स्टूडेंट्स। ऐसा नहीं है कि कोई भी लाइट आ जाएगी और वो इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल देगी, ऐसा नहीं होता है। There must be some minimum specific energy required to remove an electron. ऐसा नहीं है कि कोई भी मेटल सरफेस से लाइट आएगी और टकराएगी और बाहर निकल जाएगा, ऐसा नहीं होता है। There must be some minimum energy which has to be given to the electrons ताकि वो बाहर निकल जाए। मैंने तुमको एग्जांपल बताया, अगर ये मार्कर का अगर मुझे कैप निकालना है तो ऐसा नहीं है कि मैं कोई भी एनर्जी दूंगा, अच्छा ये तो बाहर नहीं निकल रहा है, ऐसा तो फिर तो कोई भी इसको कोई भी बाहर निकाल देगा, चींटी भी बाहर निकाल देगी, ऐसा नहीं होता है। अगर जितना एनर्जी यहाँ पर लेके बैठा है उतनी एनर्जी तो मुझे देनी ही पड़ेगी ताकि ये कैप यहाँ से बाहर निकल जाए स्टूडेंट्स। तो आपको इसी तरीके से इस टॉपिक को यहाँ पर इस तरीके से समझना होगा। तो स्टूडेंट्स, आई होप तुमको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट फिनोमिना होता क्या है इतना समझ आ गया। अब उसके कौन से बेसिस पर कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, इसकी क्या फैक्टर्स होते हैं, किस पर होता है, ये पूरा चैप्टर में हमको इसको स्टडी करना पड़ेगा स्टूडेंट्स। तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में देखो शुरुआत कहां से हुई थी। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की शुरुआत की थी एक बहुत ही महान साइंटिस्ट ने, हिज नेम वाज हर्ट्ज। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एक बहुत ही महान साइंटिस्ट ने शुरुआत की थी उसकी, और उसका नाम था हर्ट्ज। तो कुछ इसकी हिस्ट्री जान लेते हैं कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहां से शुरुआत हुई थी और इसने क्या क्या एक्सपेरिमेंट उन्होंने किए थे। तो पहला साइंटिस्ट था हर्ट्ज। तुमने इसका नाम भी सुना होगा, फ्रीक्वेंसी की जो यूनिट होती है वो हर्ट्ज होती है, वो हर्ट्ज एक्सपेरिमेंट। तो स्टूडेंट्स, हर्ट्ज ने क्या किया मैं आपको समझाता हूं। हर्ट्ज ने क्या किया, मेटल की प्लेट्स ली और इसको बैटरी से कनेक्ट कर दिया स्टूडेंट्स, और बहुत ज्यादा हाई वोल्टेज पर यहां पर स्पार्क इफेक्ट हो रहा था, स्पार्क पैदा हो रहे थे स्टूडेंट्स। क्योंकि जब बहुत स्ट्रॉन्ग चार्जेस दिए जाएंगे तो यहां पर मेटल के सरफेस पर यहां पर चार्जेस डेवलप हो जाएंगे, और चार्जेस के डेवलप होने से यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट हो जाएगी, और इलेक्ट्रिक फील्ड एक्चुअली में स्पार्क इफेक्ट देता है स्टूडेंट्स। मगर हर्ट्ज ने क्या किया, हर्ट्ज ने वोल्टेज को थोड़ा रिड्यूस किया, देन ही रिड्यूस द वोल्टेज, मतलब बैटरी का जो पोटेंशियल है उसने थोड़ा कम कर दिया स्टूडेंट्स। तो जब बैटरी के पोटेंशियल के कम करने से यहां पर स्पार्क प्रोड्यूस नहीं हो रहे थे स्टूडेंट्स, यहां पर स्पार्क पैदा नहीं हो रहे थे, बिकॉज स्पार्क को पैदा करने के लिए कुछ हाई पोटेंशियल चाहिए। मगर इसने क्या किया, इसी एक्सपेरिमेंट में बाद में इसने मेटल के सरफेसेस को रेडिएशंस प्रोवाइड की, यूवी रेडिएशन, यूवी रेज। तो
तो जब यूवी रेस यहाँ पर रेडिएशंस प्रोवाइड किए गए तो अगेन यहाँ पर बहुत ज्यादा चार्जेस डेवलप हो गए और वो स्पार्क इफेक्ट दे रहा था। इसका मतलब जो यहाँ पर चार्जेस डेवलप हो रहे थे हाई पोटेंशियल पर, पोटेंशियल के कम करने से यहाँ पर चार्जेस कम हो रहे थे, तो इस यूवी रेडिएशंस के गिरने से प्लेट्स पर फिर से क्या हो गया, यहाँ पर रेडिएशंस के होने से चार्जेस डेवलप हो गए और चार्जेस डेवलप होने के कारण यहां पर वापस से वही स्पार्किंग इफेक्ट आया जो पहले इसमें मौजूद था। तो स्टूडेंट्स क्या हो रहा है यहां पर लाइट या फिर रेडिएशन, यूवी रेडिएशन, इट इज केपेबल ऑफ रिमूविंग इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम द मेटल सरफेस। हर्ट्ज ने इस बात को समझा दिया। हर्ट्ज, महान साइंटिस्ट हर्ट्ज, ही कुड फाइंड आउट कि लाइट के गिरने से या रेडिएशंस के गिरने से चार्जेस डेवलप हो जाते हैं मेटल प्लेट्स में। तो बहुत ही खूबसूरत एक्सपेरिमेंट था ये, और यही से शुरुआत की गई थी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की। उसके बाद दो बहुत ही महान साइंटिस्ट थे, लेनार्ड एंड हेल्विच। स्टूडेंट्स ये कॉपी कर लेना अपने नोट्स में, ये सारे जो मैं आपको एक्सपेरिमेंट बता रहा हूं, ये इनके नाम और इन्होंने क्या किया, यू मस्ट राइट इन नोटबुक। स्टूडेंट्स उसके बाद एक बहुत ही महान साइंटिस्ट आया, दैट इज कॉल्ड हेल्विच एंड लेनार्ड। बहुत ही महान साइंटिस्ट था हेल्विच एंड लेनार्ड। तो हेल्विच ने क्या किया, हेल्विच ने क्या किया, यहां पर एक मेटल सरफेस रखा और इसको इलेक्ट्रोस्कोप से बांध दिया। स्टूडेंट्स इलेक्ट्रोस्कोप से यहां पर कनेक्ट कर दिया। देखो इलेक्ट्रोस्कोप तुमने लोअर क्लासेस में देखा होगा कि इन ऑर्डर टू फाइंड आउट द प्रेजेंस ऑफ चार्ज इलेक्ट्रोस्कोप का इस्तेमाल किया गया था स्टूडेंट्स। तो जब लाइट के रेडिएशन इस छोटे से मेटल सरफेस पर गिरेंगे स्टूडेंट्स, तो हेल्विच ने पाया कि यहां पर चार्जेस डेवलप हो गए और चार्जेस के डेवलप होने से ये जो गोल्ड लीव्स थी, ये गोल्ड लीव्स तो थी, ये रिपेल हो रही थी स्टूडेंट्स। गोल्ड लीव्स तो थी वो रिपेल हो रही थी। अब तुम बोलोगे सर ये रिपेल होने का कारण यहां क्या है, यहां पर मुझे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नहीं दिखाई दे रहा है। तो स्टूडेंट्स अपने आंखें खोलकर देखो, तुमको यहां पर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट दिखाई दे रहा होगा। यहां पर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कैसे हो रहा है, यहां पर रेडिएशंस गिरे, यहां पर रेडिएशंस के गिरने से यहां पर इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकल गए होंगे और इलेक्ट्रॉन्स बाहर गिरने से यहां पर इस प्लेट पर पॉजिटिव चार्ज आ गया होगा स्टूडेंट्स। और जब यही पॉजिटिव चार्ज यहां पर क्रिएट हुआ है तो वो पॉजिटिव चार्ज फ्लो होते होते कहां पर आ गया, गोल्ड लीव्स पर मौजूद हो गया, और गोल्ड लीव्स के मौजूद होने पर ये लोग चार्जेस डेवलप हो गए, और चार्जेस डेवलप होने के बाद ये आपस में क्या कर रहे होंगे, रिपेल कर रहे स्टूडेंट्स। तो यहां पर ये बहुत ही महान साइंटिस्ट ने यहां पर इस तरीके से ये प्रूव कर दिया कि रेडिएशन जब कोई मेटल सरफेस पर गिरते हैं, रेडिएशंस हैविंग सफिशिएंट एनर्जी, ये वर्ड को बहुत ध्यान से समझना, रेडिएशंस हैविंग सफिशिएंट एनर्जी। तो यहां पर जब रेडिएशंस हैविंग सफिशिएंट एनर्जी यहां पर गिर गए तो यहां पर चार्जेस डेवलप होने के बाद ये लोग क्या आपस में क्या कर रहे हैं, रिपेल कर रहे हैं स्टूडेंट्स। उसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट हुआ फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के दुनिया में, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और एक बहुत ही यादगार या ऐतिहासिक एक्सपेरिमेंट किया गया लेनार्ड ने। और ये एक्सपेरिमेंट क्या एग्जैक्टली बताता है और हमको इसको बहुत डिटेल में समझना है, और मैं तुमको ऐसे स्टोरी की तरह समझाऊंगा ये पूरा चैप्टर। तो अगर इसको तुम बहुत ध्यान से सुनोगे स्टूडेंट्स पूरे एक स्ट्रेच में, तो आपको समझ आएगा कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूं स्टूडेंट्स।
तो स्टूडेंट्स मेरे पास यहां पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नेक्स्ट जो एक्सपेरिमेंट है तो स्टूडेंट्स हम लोग अब नेक्स्ट आगे देखने वाले हैं लेनार्ड एक्सपेरिमेंट। लेनार्ड ने एक्सपेरिमेंट क्या किया था? लेनार्ड एक्सपेरिमेंट। तो लेनार्ड के एक्सपेरिमेंट का डायग्राम आपको पहले बहुत अच्छे से क्लियर हो जाना चाहिए। लेनार्ड ने दो मेटल के प्लेट्स ली थी और मेटल की प्लेट्स कुछ इस प्रकार ली थी स्टूडेंट्स कि वो उनकी एनर्जी जो है वो कम हो, मतलब इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालने की जो एनर्जी है वो यहाँ पर कम है। यहां पर इसने वेरिएबल रेजिस्टेंस लिया था और यहां पर वोल्ट मीटर कनेक्ट किया था और यहां पर माइक्रो एमीटर कनेक्ट किया था स्टूडेंट्स। ये जो प्लेट होती है, अगर तुम एक्सपेरिमेंट को अगर बहुत ध्यान से देखोगे, तुम्हारी नोटबुक में भी अगर तुम देखोगे तो यहां पर इसने इसे इवैक्यूएटेड चैम्बर में रखा था। इवैक्यूएटेड चैम्बर, दिस ही केप्ट इन इवैक्यूएटेड चैम्बर स्टूडेंट्स। इवैक्यूएटेड चैम्बर का मतलब ये है कि कोई भी ऐसे इलेक्ट्रॉन जो क्रिएट हुआ है यहां पर ऐसे उड़ के ना जाए। तो पहले इस एक्सपेरिमेंट को समझ लेते क्या है, फिर इसके बाद में नाम देंगे कि एग्जैक्टली क्या है। यहां पर रेडिएशंस गिर रहे थे। देखो अभी ये दो मेटल्स के प्लेट्स पर यहां पर इस तरीके से कोई वायर नहीं है, यहां पर कुछ नहीं दिया हुआ है। इसका मतलब करंट या एमीटर की जो वैल्यू है यहां पर 0 आनी चाहिए और वो 0 आ भी रही थी, बिकॉज द होल सर्किट इज डिस्कनेक्टेड राइट नाउ। ये जो पूरा सर्किट है वो डिस्कनेक्टेड है स्टूडेंट्स, और जब सर्किट डिस्कनेक्टेड रहेगा तो यहां पर कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा है, और जब करंट फ्लो नहीं हो रहा होगा तो ऑब्वियसली बात है सब कुछ बंद होगा। मगर यहां पर यूवी रेडिएशंस के रखने से, यहां पर यूवी रेडिएशंस या यूवी रेज यहां पर गिरने से अचानक से एमीटर की वैल्यू शो करने लग गई। तो सब लोग हैरान हो गए, बड़े परेशान हो गए, एकदम मतलब आश्चर्यचकित रह गए कि ये कैसे हो गया, ये क्या हो रहा है। तो यहां पर कोई करिश्मा नहीं हुआ स्टूडेंट, यहां पर ये सिर्फ और सिर्फ साइंस यहां पर समझा सकता है कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है। कि लाइट या यूवी रेडिएशंस के गिरने से अचानक से यहां पर एमीटर की वैल्यू दिखा रहा है, और एमीटर की वैल्यू दिखाने का मतलब होता है कि देयर इज सम करंट फ्लोइंग इन द सर्किट। तो सर्किट में जब करंट फ्लो हुआ स्टूडेंट, ये क्यों हो रहा है मैं बताता हूं। ये जो प्लेट होता है उसको बोलते हैं एमिटर प्लेट, और एमिटर प्लेट का मतलब होता है ये करंट दे रहा होगा, और ये जो होता है ये कलेक्टर प्लेट होता है, और कलेक्टर प्लेट का मतलब होता है ये इलेक्ट्रॉन को कलेक्ट कर रहा है। तो इस प्लेट को बोलते हैं एमिटर और इस प्लेट को बोलते हैं कलेक्टर प्लेट। ये जो बैटरी है स्टूडेंट्स, इसकी पोलैरिटी को अगर बहुत ध्यान से समझना, मैंने यहां पर पोलैरिटी ऐसी रखी है, यहां पर ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, ये पोलैरिटी पॉजिटिव है और इसकी पोलैरिटी नेगेटिव है। तो आपको ये पोलैरिटी को बहुत ध्यान से देखना है। तो ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, इसका मतलब लाइट यहां पर गिर रही होगी तो इलेक्ट्रॉन्स यहां पर बाहर निकल रहे हैं, और इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलने से यहां पर सामने वाली प्लेट पर जाके मिल रहे होंगे। इलेक्ट्रॉन्स का सामने वाली प्लेट पर जाने का मतलब ये है कि जब लाइट यहां से गिर रही है तो इलेक्ट्रॉन्स एनर्जी ले रहे हैं, एनर्जी लेने के बाद एक्साइट हो रहे हैं,
और सामने वाली जो प्लेट है वो पॉजिटिवली चार्ज्ड है। इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन जो है वो इस दिशा में है। यह इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होने का मतलब ये है कि यहां से इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुए और पॉजिटिव चार्ज उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेंगे, और पॉजिटिव चार्ज अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेंगे मतलब इलेक्ट्रॉन यहां से जो निकले हैं वो सामने वाली प्लेट पर पहुंच रहे हैं, और जब सामने वाली प्लेट पर पहुंचेंगे तो यहां से इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं और यहां से इलेक्ट्रॉन्स वापस आ रहे हैं। तो ये पूरा सर्किट कंप्लीट हो गया है, और जब पूरा सर्किट कंप्लीट हो गया स्टूडेंट्स तो ये एमीटर की वैल्यू शो कर रहा होगा। मैं एक बार शॉर्ट में फिर से समझाता हूं। तो यहाँ पर रेडिएशन गिरे, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स एक्साइट हुए, इलेक्ट्रॉन्स एक्साइट होने के बाद इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलेंगे और सामने वाली प्लेट से अट्रैक्ट होंगे, सामने वाली प्लेट पर जाके मिलेंगे। तो यहाँ से नेगेटिव चार्ज ने इलेक्ट्रॉन्स दिए और यहाँ से वाली प्लेट से वापस इलेक्ट्रॉन्स आ गए, तो इलेक्ट्रॉन पूरा घूम के बैटरी में वापस आ गया। द होल सर्किट इज कंप्लीटेड, एंड व्हेन द होल सर्किट इज कंप्लीटेड देन द करंट वैल्यू विल बी शोन। करंट की वैल्यू दिखा रही थी। तो स्टूडेंट्स इसको तुम अपनी नोटबुक में कॉपी कर लो, इस डायग्राम को। ये डायग्राम काफी इंपॉर्टेंट है। अगर मैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की डेफिनेशन अगर तुमको समझाऊं तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की डेफिनेशन ये होती है, द फिनोमिना ऑफ इजेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। इसको आप अपनी नोटबुक में भी कॉपी करेंगे। द फिनोमिना ऑफ इजेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन फ्रॉम अ मेटल सरफेस when light of sufficient high frequency falls upon it, it is known as photoelectric effect। क्या मतलब हुआ स्टूडेंट्स का? जब लाइट कोई सफिशिएंट एनर्जी के यहां पर गिर के सामने वाले प्लेट पर जाएगी तो पूरा सर्किट कंप्लीट हो जाएगा, और सर्किट कंप्लीट हो जाएगा इसका मतलब यहां पर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्रिएट हुआ है। जो इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलते हैं स्टूडेंट्स उसको फोटो इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं। फोटो इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं स्टूडेंट्स। फोटो इलेक्ट्रॉन्स का मतलब होता है जो यहां पर लाइट के गिरने से जो इलेक्ट्रॉन्स क्रिएट हुए हैं उसको फोटो इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं। तो फोटो इलेक्ट्रॉन्स को लिख लेना, द इलेक्ट्रॉन्स विच आर क्रिएटेड बाय फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, या फिर द इलेक्ट्रॉन्स विच आर क्रिएटेड व्हेन द लाइट फॉल्स ऑन द मेटल सरफेस, तो दीज इलेक्ट्रॉन्स आर कॉल्ड फोटो इलेक्ट्रॉन्स। स्टूडेंट्स यहाँ पर ये जो बैटरी है वो इस तरीके से पॉजिटिव है इसीलिए ताकि यहाँ पर जब इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकल रहे होंगे तो सामने वाली प्लेट पर जाके मिलने चाहिए। ऐसा नहीं है कि यहाँ से निकले बट यहाँ पर भी इसको रिपल्शन मिल रहा है, तो यहाँ पर कभी सामने इस प्लेट से इस प्लेट में कभी इलेक्ट्रॉन जा ही नहीं पाएंगे। तो यहाँ पर ये पूरे एक्सपेरिमेंट को अगर हमने देख लिया तो हमने यहाँ पर सफिशिएंट एनर्जी एक वर्ड इस्तेमाल किया है। मैंने तुमको स्टार्टिंग में बताया था कि कोई भी ऐसा एरा गैरा कोई भी रेडिएशन आके इलेक्ट्रॉन्स को बाहर नहीं निकाल सकते। इसका मतलब फिर तो गाड़ी जो मेटल की बनी होती है थोड़ी देर धूप में रखोगे तो अपने आप पूरी चार्ज हो जाएगी, ऐसा नहीं होता है। सफिशिएंट हायर एनर्जी का मतलब ये होता है स्टूडेंट्स, इसको बोलते हैं थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। एक टर्म होता है जिसको बोलते हैं थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। हमको पता है एनर्जी इज इक्वल टू एच न्यू। वी नो दैट एनर्जी ऑफ अ फोटोन इज इक्वल टू एच इंटू न्यू, वेयर न्यू इज कॉल्ड फ्रीक्वेंसी। मतलब कोई भी फोटोन की जो एनर्जी है वो इसकी फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड कर रही होगी, और फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड होने का मतलब ये है कि जब लाइट इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर कुछ एनर्जी लेके बैठे हैं तो उनके पास कुछ ना कुछ एनर्जी तो होनी चाहिए, और वो एनर्जी प्रोवाइड करेगा कौन? ये इलेक्ट्रॉन्स फोटॉन्स प्रोवाइड करेंगे, और उतनी एनर्जी को अगर मैच कर दे तो ये बाहर निकल जाएंगे। तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है कि मिनिमम फ्रीक्वेंसी रिक्वायर्ड, ये अपने नोटबुक में लिखेंगे इसको,
minimum frequency required to remove an electron from the metal surface is called threshold frequency. And threshold frequency students depend करता है उसके metal surface पर and the nature of the metal. तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है मिनिमम फ्रीक्वेंसी रिक्वायर्ड, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी का मिनिमम फ्रीक्वेंसी रिक्वायर्ड टू रिमूव एन इलेक्ट्रॉन फ्रॉम अ मेटल सरफेस इज कॉल्ड थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी. और अलग अलग मेटल्स के लिए अलग अलग फ्रीक्वेंसी होती है. जैसे कॉपर मेटल के लिए अलग थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी होगी, जिंक मेटल के लिए अलग फ्रीक्वेंसी होगी, सोडियम मेटल के लिए अलग फ्रीक्वेंसी होगी. तो सभी मेटल्स के लिए अपनी अपनी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी अलग अलग होती है स्टूडेंट्स. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है मेरे पास स्टूडेंट्स, इसको बोलते हैं वर्क फंक्शन. वर्क फंक्शन वर्क फंक्शन क्या होता है स्टूडेंट्स? इसको फाइ से डिनोट किया जाता है और ये एनर्जी होती है. इट इज द मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड टू रिमूव एन इलेक्ट्रॉन फ्रॉम ए मेटल सरफेस इज कॉल्ड अ वर्क फंक्शन. जब मैंने तुमको एक छोटा सा एग्जांपल लेके समझाया ये मार्कर वाला, तो इस मार्कर में से इस कैप को अगर मैं बाहर निकाल रहा हूं तो इसको निकालने के लिए कोई मिनिमम एनर्जी चाहिए ताकि ये बाहर निकल जाए. और ये जो मिनिमम एनर्जी मैं प्रोवाइड कर रहा हूं ताकि ये जो पेन है वो अपने सरफेस से मतलब इससे बाहर निकल जाए, दैट इज कॉल्ड वर्क फंक्शन ऑफ द मेटल. इसको फाइ से नोट किया जाता है. जैसे फॉर एग्जांपल उदाहरण के तौर पर ये अगर मेरे पास एक मेटल का सरफेस है, यहाँ पर इसका वर्क फंक्शन मान लो कि 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है. इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी की यूनिट ही होती है, मैं इसके बारे में डिस्कस करूंगा. मान लो कि इसका वर्क फंक्शन है 5 जूल्स. इसका मतलब क्या हुआ कि अगर इस मेटल के सरफेस से अगर मुझे एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना है तो मुझे कम से कम 5 जूल्स की एनर्जी देनी ही पड़ेगी. अगर मेरा 4.9 भी एनर्जी हुआ तो इस मेटल सरफेस से मेरा इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकल पाएगा स्टूडेंट्स. तो वर्क फंक्शन का मतलब होता है मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड टू रिमूव एन इलेक्ट्रॉन फ्रॉम द मेटल सरफेस इज कॉल्ड अ वर्क फंक्शन. अगर बाई चांस तुम मुझसे पूछो कि सर यहां पर अगर 10 जूल्स अगर मैं एनर्जी प्रोवाइड करता हूं तो क्या ये बाहर निकलेगा? इसका वर्क फंक्शन है 5 जूल्स, मतलब 5 जूल्स मुझे कम से कम देना पड़ेगा. और इसको मैं यहां पर फोटोन, ऐसा फोटोन एक फोटोन पार्टिकल होता है जिसके पास स्पेसिफिक एनर्जी होती है. और लाइट इज मेड अप ऑफ स्मॉल फोटॉन्स. अगर मेरे पास एक ऐसा फोटोन आ जाए जिसकी एनर्जी 10 जूल्स है तो क्या यहां से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा? डेफिनेटली स्टूडेंट्स यहां पर बाहर निकलेगा, बिकॉज इसको फोटॉन्स को बाहर निकाल इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए सिर्फ मुझे 5 जूल्स की ही जरूरत पड़ेगी. और मैं प्रोवाइड कर रहा हूं यहां पर 10 का. तो तुम बोलोगे सर बचा हुआ 5 का क्या होगा? तो बचा हुआ 5 जो है वो काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में बाहर निकल जाएगा. और यही आइंस्टाइन का इक्वेशन है. इस पर हम बहुत ज्यादा डिस्कस करेंगे आगे जाके. तो स्टूडेंट्स यहाँ पर आई होप तुमको ये वर्क फंक्शन समझ आ गया होगा. इसकी डेफिनेशन में लिखवा देता हूं, लिख लेना अपनी नोटबुक में. मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड, वर्क फंक्शन इज द मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड टू रिमूव एन इलेक्ट्रॉन फ्रॉम ए मेटल सरफेस इज कॉल्ड वर्क फंक्शन. तो अगले लेक्चर में हम फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में ही और बहुत कुछ समझेंगे स्टूडेंट्स. बहुत ही इंटरेस्टिंग केस है ये, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है. अगर आप इसको बहुत ढंग से देखो सुनोगे तो आपको बहुत मजा आएगा स्टूडेंट्स. बहुत ही इंटरेस्टिंग है.